निकाली हैं पर पीस के हिसाब से। अल्बाइनो ब्लैक आई 3000 रुपए, अल्बाइनो स्प्लिट रेड आई 7500 रुपए, अल्बाइनो रेड आई 15000 रुपए, अल्बाइनो ब्लैक आई स्प्लिट रेड आई पॉसिबल ब्लू टू 30000 रुपए, अल्बाइनो रेड आई पॉसिबल ब्लू टू 40000 रुपए, ब्लू टू अल्बिनो रेड आई 80000 से 90000 रुपए, डेकिनो 25 से 30000 रुपए, क्रीमिनो 30 से 35000 रुपए, ब्लू पास्टल स्प्लिट इनो 5000 रुपए, पार ब्लू पास्टल इनो 20000 रुपए, पार ब्लू स्प्लिट इनो फिशरी में 15000 रुपए, ब्लू फिशरी स्प्लिट इनो 7000 रुपए। ये तो होगी इनो फैमिली।